अस्सलामुअलैकुम प्रिय टू, आप सब कैसे हैं। आज हम उर्दू का सबक पढ़ेंगे, सफ़ा नंबर 76। प्रिय टू, आज हम मिलकर एक नज़म पढ़ेंगे। आप सब मिलकर पढ़ें। ढूंढो तो जाने हम तुमको माने, इस सफ़े पर एक चीज़ है ऐसी, जिसकी शुरू की आवाज़ फ़ जैसी। फ़ का दोस्त ढूंढें, फौजी। इसी तरह अब क का दोस्त ढूंढें, क कैंची। इसी तरह अब क का दोस्त ढूंढें, कश्ती। अब इसी तरह ग का दोस्त ग गाय। अब है आखिर की आवाज़ फ क ग, सरफ। फ आखिर की आवाज़ है। संदूक क, फ्राक आग